आज हम नया कार ले अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम आपको कार दिखाएंगे, नया कार है। आज का हमारा ये ब्लॉग है कि हम अपना कार दिखाएंगे आप सबको। ये है हमारा कार अल्हम्दुलिल्लाह। चेक करो, अभी हमने ले लिया है। ये देखो बराबर। चेक करो, मेरे पास गाड़ी के चाबी नहीं है, घर पे पड़ा हुआ है, मैंने लेके आया।